ए भैया मसाला दे दा। अच्छा दे ले। तार इतनी बड़ी हिम्मत तुमका आंख मार बे। अरे पगला आंख ना मारा था, खूबसूरत लड़की देख के हमारा किया दब जात है। अच्छा ए मालिक, हाँ या तो हमें घरे छोड़ दे, ना तो अपनी आँखी की इलाज करा ले। काहे का भावे? छछूंदर से लड़की का तू खूबसूरत कहा था। हे बच्ची जा, तू एकरे बात के बुरा न माना जा।